हेलो एवरीवन। एवरीबॉडी हैज रिटन डाउन द डेट। एवरीबॉडी हैज रिटन डाउन द डेट। ओके फाइन, शैल वी स्टार्ट इट? शैल वी स्टार्ट? यस और नो? ओके फाइन, वेरी गुड। सो फर्स्ट वन, एज वी हैव डिस्कस्ड, आई विल टेल यू फर्स्ट वन। There are three letters given over here. How many letters are given over here? Three letters and three space. So, sare letters we would be writing one by one in the alphabetical order. So, it is first is three letters we have here: A, B, and B. Then who? What would be coming first? A, because A se hum log start karenge. A. You need to write in the first box. After A, which letter comes? B. Is B over here in the three? Yes, it is B. Okay. After B, which letter comes? C. Is C given in the first three? No. So after C, which letter comes? D. So at the third, you need to write down D. You need to write it down this way. Okay, first one. Okay, so what would be the answer? A, B, D. Okay, write it down, everyone, and return. Now two is B K G. Who will tell me the answer? Soham, unmute yourself. What is the answer of B K G? हम लोग अगर उसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करेंगे तो व्हाट वुड बी द फर्स्ट वन? बी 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 जी के बी जी जी के ओके बिकॉज ए नहीं है दैट इज ओनली बी सी भी नहीं है डी भी नहीं है ई भी नहीं है एफ जी जी है देन इट कम्स जी एंड जी के बाद इट आफ्टर जी कौन सा लेटर नहीं है के के है उसको हम लोग ने बाद में लिख ओके सो वेरी गुड सोहा वेरी नाइस ओके फाइन Third one is MUA. Satyam, unmute yourself. तो पहले क्या आएगा सत्यम क्या क्या करेंगे फर्स्ट लेटर कौन सा आएगा फर्स्ट लेटर ए ए ए ए आएगा और एम एम फिर एम एंड देन फिर यू यू ओके So when we are writing, हमारे पास तीन ही letters है. तो first is starting with A. A है. फिर B नहीं, C नहीं है. D, E, F, G, H, I, J, K. M नहीं है. M लिख दिया. And U comes last.
ओके एम सत्यम वेरी गुड सत्यम नाउ फोर इट इज एल एम एस सहज अनम्यूट योरसेल्फ सहज अनम्यूट योरसेल्फ सहज अनम्यूट योरसेल्फ सहज सहज Unmute yourself. Sahaj, S. Sahaj, S. Sahaj, Ma'am. Yes, ma'am. L, M or S? उसको हम लोग अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हाउ वी विल बी अरेंजिंग फर्स्ट विच लेटर विल कम पर चलो बोलो ए बी सी डी ए है इस तीनों में से ए है सहज मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही ओके सहज जब हम लोग एबीसीडी बोल देते ओके टू बी रेडी विद द आंसर हेलो यस बोलो मैम यस बेटा यस मैम ऑरेंज एल एम और एस को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है कौन सा आंसर आएगा सहज एम पची एम पची एस पची एस के एस पहले एल ओके आफ्टर देन बाद में एम एम ओके एंड आफ्टर दैट एस सो इट इज ऑलरेडी अरेंज्ड इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर वेरी गुड ओके फाइन एवरीबॉडी हैज रिटन टिल फोर सबने लिखा है Should I erase it? No. Five. It is TSU. TSU. Who will answer? Maitreya, unmute yourself. Maitreya, unmute yourself. Bolo. Yes, very good. Abhi T S U. Usme se kaun sa letter first aayega beta? Yes. Mudhe thi bol. Yes. S. Very good. Chalo S. We would be writing S first in the first box and then. After S, which letter comes? E. T. Very good. T. After that, which letter comes? U. Very good. Thank you. Maitra, you are very good. Thank you. Okay, very nice. So, the next of answer of 5 is T, S, U ka alphabetical order would be S. T U. Sixth is H K
L. H K L. Divyanshi, unmute yourself. Divyanshi, unmute yourself, beta. हाँ बोलो. H K L है. इसमें से first letter कौन सा आएगा? H. Okay, चलो H. K. L. Oh, it is same, है ना? वो alphabetical order में ही है ना Divyanshi? Very nice, very good. H K L. Write it down, everybody. Everybody, please write it down. Sixth number का answer is H K L. हर एक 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 box में लिखना है, okay? Seventh one is F A P. Pratyaksh, unmute yourself. इसमें कौन सा आएगा? सेवन नंबर वाले बोलो. वो पहले कौन सा वो पढ़ो. आगे इसमें ऑर्डर में बोलो. ए. ओके फिर आफ्टर दैट एफ. एफ वेरी नाइस. आफ्टर एफ व्हिच लेटर विल कम? ई. ई इट्स वेरी नाइस. सो द अल्फाबेटिकल ऑर्डर ऑफ एफ ए पी इज ए एफ पी. राइट इट डाउन एवरीबॉडी. ओके पूर्व नेक्स्ट वन एक्स डब्ल्यू जेड डब्ल्यू. ओके W. To X. X. Yeah. Z. Very good. Write it down, everyone. Very good, Purva. Very nice. Okay, fine. Should I erase it? Everybody has done it. Should I erase? I am J. Yes, Harpreet, unmute yourself. Harpreet, unmute yourself. I-J-M. I? क्या बोल रहे हो? I-J-M. M. Very good. So it's I-M-J का alphabetical order होगा I-J-M. Very nice. Okay, now 10th one. RKM. Yes, Ruhi, unmute yourself. Ruhi, unmute yourself. Haan Ruhi beta. Chalo.
आर के एम, उसमें से पहला कौन सा लेटर आएगा? डोंट प्ले विद द पेंसिल्स रूही. बोलो ए बी सी, पहले कौन सा लेटर आता है? बोलते जाओ ए बी सी डी. ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जी के के के. देखो नीचे देखना रूही, वेट, नीचे देखो के. क्या आएगा पहले? के बाद आफ्टर के विच लेटर विल कम? बोलो के. उसके बाद क्या आएगा? एल एम एम. एम इज देयर, राइट डाउन एम. फिर एम के बाद एन ओ पी क्यू आर. ओके नाउ कम्स आर. तो के एम आर. ओके एवरीबॉडी रिटर्न. यस ओके फाइन. ऐसा नहीं है, आई एम ट्राइंग माय बेस्ट टू गिव ऑल ऑफ यू द चांस बिकॉज़ वी हैव अराउंड 25 स्टूडेंट्स, कभी-कभी 27 26 होते हैं. आई एम ट्राइंग टू गिव मैक्सिमम स्टूडेंट्स द चांस. ओके तो मैम ने मुझे क्यों नहीं पूछा? पूछेगी मैम, नेक्स्ट टाइम पक्का पूछेगी बेटा. ओके फाइन. सो स्टॉप राइटिंग. Everybody stop writing. Mahi, sit properly. Mahi, legs down, sit properly. Okay. So, very good, Maitra. Very nice. Very good. Very good. So, keep your books down. Keep it aside. Keep your books down and keep it aside. Fine. So today I would be telling you a story. Today I will share you some story. अच्छे से बैठ जाओ पहले. चलो अच्छे से बैठ जाओ. Very good. अच्छे से बैठ जाओ. Fine. Today you would be have listened that story. फिर हम लोग next session में उसका एक video भी देखेंगे. उसका एक video भी देखेंगे next session में. मैं आपको एक video भी बताऊंगी. But today I am telling you the story अबाउट यूनिटी. यूनिटी को हिंदी में क्या बोलते हैं? एकता. ओके व्हेन देयर इज अ यूनिटी आपको कोई तोड़ नहीं सकता. ओके सो यूनिटी इज स्ट्रेंथ. अगर हमारे पास यूनिटी, अगर यू ऑल आर बीइंग सेम, ऐसे अगर आपका भाई है, आपकी बहन है, आप दोनों के बीच में एकदम यूनिटी है, देन अगर कहीं कोई बाहर वाला आपको तोड़ सकता है? No. Unity means, what is it? Unity यानी एकता, कि हम दोनों साथ साथ है, कभी झगड़ा नहीं करते. That is unity. Unity can be with any of them. अपने जैसे family members में क्या है अभी? Unity है ना? मम्मी पापा आप सब सब एक साथ है. That is unity. Brother sister आपके फ्रेंड्स है ना, दैट इज यूनिटी. जब एक साथ होते हैं कभी झगड़ा नहीं करते.
अगर हम दोनों में ही झगड़ा होता है राइट, तो फिर अगर हम दो फ्रेंड्स है और हम दोनों में ही झगड़ा होता है तो कोई कुछ भी आकर हम लोग को बोलेगा, हम लोग झगड़ते ही रहेंगे, कभी साथ हो ही नहीं पाएंगे। बट वेन वी बोथ आर यूनाइटेड, कोई कुछ भी बोले, मैं तो अपनी मम्मी पापा का ही सुनूंगा, मुझे बताए मेरे मम्मी पापा कभी गलत नहीं बोल सकते, मैं अपने भाई या बहन का ही सुनूंगा, या फिर वो जो बोलेगी वही सच है, दैट इज यूनिटी। सो टुडे वी वुड बी स्टार्ट लिसनिंग टू अ स्टोरी ऑफ यूनिटी। वंस देयर वाज अ मैन, ओल्ड मैन, एंड ही हैड थ्री सन्स। कितने सन्स थे? सन यानी बेटा। कितने थे उनको? थ्री। The man was very prosperous means काफी अच्छा था सब उसके पास, काफी पैसे थे, well settled, अच्छे थे, अच्छा घर था, काफी अच्छे पैसे थे, सब कुछ अच्छा था। That old man was very good, और सबको लगा कि वो कितना खुश हो गया यार, उसके पास तो सब कुछ है। But उसको तीन बेटे हैं, उसका एक अच्छा घर है, उसके तो पैसे भी अच्छे आते हैं, तो उसको क्या दुख होगा। बट दैट ओल्ड मैन वॉज नॉट हैप्पी। व्हाई? बिकॉज उनके तीन लड़के थे, द थ्री सन्स, वेर ऑलवेज फाइटिंग विथ ईच अदर। वो तीन भाई थे, वो ऑलवेज दे वर फाइटिंग विथ ईच अदर। और यही देखकर ओल्ड मैन के, यार मैं अगर मर जाऊंगा तो ये तीनों क्या करेंगे, अंदर अंदर ही झगड़ा करते रहते हैं, घर में इतना झगड़ा करते हैं कि आई नीड टू डू समथिंग, आई नीड टू टीच देम द लेसन। उनको समझाना पड़ेगा कि आप झगड़ा नहीं करोगे तो यूनिटी रखोगे, तो बाहर वाला कोई भी आकर आपको तंग नहीं करेगा। सो व्हाट ही डिड, ही जस्ट कॉल द थ्री सन्स, he called the three sons and कि मैं एक टेस्ट करूं, सॉरी माई नेटवर्क वॉज डाउन, सॉरी बेटा। सो वेर वॉज आई, दे ही कॉल्ड द थ्री सन्स एंड गेव हिम अ बंडल ऑफ स्टिक्स। स्टिक्स यानी लकड़िया, बंडल मीन्स एक साथ मिलकर हम लोग जो बांधते हैं ना, बंडल। सारी कितनी, 5-6 लकड़िया या फिर 10 लकड़ियों का बंडल बना दिया, दोरी से उसको बांध दिया, दैट इज कॉल्ड बंडल। बंडल बना के ही गेव ईच ऑफ देम अ बंडल एंड टोल्ड देम टू ब्रेक इट। व्हाट ही गेव? टोल्ड देम टू ब्रेक इट। किसको तोड़ के बताओ? एवरीबॉडी ट्राइड इन एनी वेज। तीनों तीन लड़कों ने अच्छे से ट्राई किया, यहां से तोड़ू, पैर से तोड़ू, but couldn't able to break that. The three of them told, sorry papa, we couldn't able to break the bundle of sticks. Then father told, have you tried it? Yes papa, we tried it, we tried very much,
but it couldn't able to break it. Papa said, okay, fine. Now I will give only one stick. वो बंडल था जिसमें से सिर्फ एक एक स्टिक सबको दे दी. So every son has only one stick. Okay, now break this. आराम से तोड़ दी. You can break one of the sticks. इसने आराम से तोड़ दी. पापा दिस इज वेरी इजी, वी कैन एबल टू डू इट. इट इज ओनली जस्ट वन स्टिक, वी कैन एबल टू ब्रेक इट. पापा दैट्स व्हाट द ओल्ड मैन टोल्ड. सी देन यू आर टुगेदर, यानी अगर बंडल ऑफ स्टिक साथ में, सारी स्टिक्स एक साथ है तो आप तोड़ पाए उसको? नो. When the stick was alone, यानी वो जब अकेली थी तो आपने उसको आसानी से तोड़ दिया. But बहुत सारी एक साथ बंडल दे दिया तो would you able to do it? No. The same is the case with you. आप तीनों अगर अंदर अंदर झगड़ा करोगे तो कोई बाहर का आदमी आपको तोड़ देगा. But when you three of them are together, nobody can break you. आपको कोई तोड़ नहीं पाएगा. Okay? Same is the case with ourselves. अगर हम लोग साथ में हैं, तो कोई हमें तोड़ पाएगा? No. Okay? So unity is strength. हम लोग को एक साथ मिलजुल के रहना है. अगर हम लोग एक साथ है तो कोई भी एनिमी तोड़ नहीं सकती हमको. ओके, नाउ इफ वी टेक अ रिसेंट एग्जांपल ऑफ इंडिया एंड चाइना, है ना? आपको पता है इंडिया एंड चाइना के बीच में हम लोग वॉर की तैयारियां कर रहे थे, पता है कि नहीं? पता है, थोड़े थोड़े न्यूज देखते हो कोरोना के अलावा, है ना? कोरोना तो अभी है ही अपने पास, अभी है ही यहाँ, वो तो अभी है जब तक. But दूसरे न्यूज, सेम इज द केस विद द कोरोना. अगर कोरोना का ले ले हम लोग, जब हमारी पूरी फैमिली प्रिकॉशंस लेगी, साथ में होगी, तो कोरोना हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा. सेम इज द केस विद द यूनिटी. ओके, जब हम साथ में हैं, तो कोई हमें तोड़ नहीं सकता. सो व्हाट यू अंडरस्टूड बाय दिस? What you understood by this? Unity is strength. Unity means ekta. Ekta hi hamari taakat hai. Right? Unity is strength. Whether it should be our mummy, papa, family, friends, brother, sister, koi bhi. So, today's session, main next session mein aapko video bata rahi hoon. नेक्स्ट सेशन में आपको वीडियो बता रही हूँ. नाउ लेट डिस्कस टुडेज होमवर्क. ओके, सो दिस वाज अ स्टोरी, बट वो स्टोरी का एक वीडियो है, वो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में बताऊंगी. सो यू कैन आल्सो अंडरस्टैंड इन द इंग्लिश. आई हैव ट्राइड इट टू मेक इट इन इंग्लिश एंड हिंदी बोथ, दैट्स व्हाई यू कैन अंडरस्टैंड, बट द नेक्स्ट वीडियो वुड बी इन इंग्लिश. ओके, सो what is today's homework that I will share with you? Today is Wednesday and you need to open your math practice book. Usme forward and backward counting, that is page number 5 and 6. Page number 5 and 6 in maths practice book. Maths practice book. Page number 5 and 6. Maths practice, forward and backward counting.
Okay, so you have a maths homework. Everybody got it? Yes, Preksha. Yes, Veta. Yes, Divyanshi. That's maths book. Yes, that's maths practice book. Okay, very good. I will also post the homework in the app also, and you would be getting it in the, I think, WhatsApp group also. Are you getting homework in the WhatsApp group? Okay. Yes, Pratyaksh, kuch puchna hai beta? Yes, aaj ka homework kya hai? Beta, maths practice book. मैथ्स की जो प्रैक्टिस बुक है ना, नोटबुक, उसमें पेज नंबर 5 and 6. ओके बेटा, डिड यू गेट इट प्रत्यक्ष? यस. या मैथ्स बुक में, हाँ, पेज नंबर 5 and 6, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड काउंटिंग. ओके बेटा. यस. Okay. Yes, Purvi, very nice, very good. Yes, that one. Beta, एक मिनट, आप कौन सी बुक दिखा रहे हो मुझे? बेटा, पेज नंबर 5 and 6. प्रैक्टिस बुक में. हाँ, वो प्रैक्टिस बुक है. यस पूर्वी, पेज नंबर 5 and 6. यस रवि. यस बेटा, 56 नहीं, 5 and 6. दो टू पेजेस आर देयर, पेज नंबर 5 आल्सो एंड पेज नंबर 6 आल्सो. Okay, so we are meeting after 10 minutes, 11:40 ko hum log wapas mil rahe hai. I will show you the video, and you, if you have any questions, you would be asking. Yes, Ruhi. Ruhi, unmute karo beta, mujhe awaaz nahi sunai degi. Unmute karo. Yes, beta. मैंने 5 and 6 पेज कर लिए हैं. क्यों कर लिए? अच्छा, हो गया है होमवर्क तो नो प्रॉब्लम, बट जब मैं बोलू ना तभी करना है रूही. ओके रूही, फाइन. पेज नंबर 5. अरे हिंदी नहीं बेटा, हिंदी नहीं, मैथ्स. रूही, मैथ्स की बुक, मैथ्स में पेज नंबर 5 and 6. It is forward counting and backward counting. Forward yani 1, 2, 3, 4 yani uske after number kaun aata hai wo. Yes beta. And 6. हाँ बस, हाँ वो कर लेना. मैथ्स की बुक में, प्रैक्टिस बुक में 5 and 6 नंबर. मैथ्स कर लिया है पेज नंबर. मैथ्स की बुक में भी कर लिया, हाँ. But now don't do for. अभी आगे आगे मत करना रूही. जब मैं बोलू ना तब भी करना है. मुझे बताए बेटा, आप सबको आता है और आपको इतना एंथुसियाज्म होता है ना कि मैं ये फिनिश करूं, मैं वो फिनिश कर लूं, बट शांति से. ओके बेटा. ओके रोही, नो वरीज, वेरी गुड, बट अब से मत करना. ओके बच्चा. यस मैम, माइट्रो वांट टू आस्क समथिंग. यस मैम, आगे का जो 1, 2, 3 है वो आपका, आपने होमवर्क दिया था पहले? हाँ मैम, दिया है. आपको व्हाट्सएप में मैसेजेस मिलते हैं होमवर्क के? अभी भी हमें आईडी और पासवर्ड नहीं मिला. अभी तक नहीं मिला? नहीं मिला मैम, इसलिए मैंने पूछा कि आगे का जो बाकी है, मैंने उसको करवा तो होमवर्क मिला है, इनमें पता ही नहीं है. अच्छा, तो आज ही मैं फिर इशू मैम को, मैम आप एक बार इशू मैम से बात करके देखो कि मुझे अभी तक नहीं मिला है.
आईडी पासवर्ड, मैं भी उनको मैसेज ड्रॉप करती हूँ, इवन मैं भी उनको मैसेज ड्रॉप करती हूँ कि आपको नहीं मिला है. इफ एनीवन देयर हु हैज नॉट गॉट येट द पासवर्ड आईडी एंड पासवर्ड, बिकॉज़ मैं ऐप में भी डालती हूँ होमवर्क. कल भी मैंने, कल परसों भी मैंने डाला चैट में कि हमें भी अभी आईडी और पासवर्ड नहीं मिला. अच्छा ओके, देन आई नीड टू टॉक टू इशू मैम, मैं बात करती हूँ इशू मैम से. ओके ओके, थैंक यू मैम. ओके फाइन, सो एनीबॉडी हैव अ क्वेश्चन? हमारा एक मिनट में सेशन फिनिश हो जाएगा. So you can continue. If it's over, you can come. We can continue after 10 minutes. Vianshi, bolo, aapko kuch puchna hai beta? You want to ask something? You just raise your hand. Ma'am. Yes. Aap jo bol rahe nahi the wings book nikalne ke liye, wo main nikal rahi thi, par mere mama bole ki blossom book abhi nahi aaya tha nikalne ke liye. Abhi bola tha wings book, main boli ki pehle blossom book बोला था निकालने के लिए, फिर विंग्स बुक. तो ब्लसर में आपने स्टडी क्या कराया? मैंने अभी कुछ नहीं, अभी मैंने स्टोरी की और विंग्स की बुक में हम लोग ने पेज नंबर 27 कर किया. ओके मैम. ओके बेटा, और मैथ्स का होमवर्क पता चल गया? रियांशी, could you able to understand what is मैथ्स होमवर्क? इट इज इन द प्रैक्टिस बुक पेज नंबर 5 एंड 6. मैम मैं लिख रही हूँ अभी. अच्छा, यू आर राइटिंग नाउ? ओके फाइन, यू हैव अ 10 मिनट ब्रेक. इफ यू वांट यू कैन राइट इट, नो प्रॉब्लम. ओके, ड्रिंक वाटर, ड्रिंक वाटर. वी आर मीटिंग इट आफ्टर 10 मिनट.